इस चैनल पे आप लोगों का फिर से स्वागत है। मौसम के बदलने से या ज़्यादा ठंड लगने से या कुछ ठंडा या गर्म पी लेने से अगर आपके गले में खराश होती है या फिर बोलने में तकलीफ़ होती है या फिर आपके गले में जलन महसूस होती है तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में मैं गले की तकलीफ़ों के बारे में बात करूँगा। इस वीडियो के अंत में मैं आपको कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में भी बताऊंगा और 4 होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा जो आपके प्रॉब्लम्स में बहुत उपयोगी साबित होंगे। तो इस वीडियो में अंत तक बने रहिए। मैं पूरे प्रॉब्लम्स के बारे में बात करूंगा और उनके होम्योपैथिक दवाइयों के बारे में भी आप लोगों को बताऊंगा। लिस्ट में जो सबसे पहला मेडिसिन है वो है बेलाडोना। बेलाडोना हमें 30 पोटेंसी में लेना चाहिए। जब हमें हल्का सा बुखार हो, गले में जलन महसूस हो रही हो और गला अचानक से खराब हो जाए, गला सूखा लग रहा हो, निगलने में तकलीफ हो और गले को जब आप छुएंगे तो हल्का सा गर्माहट आपको महसूस हो, तब हमें बेलाडोना लेना चाहिए। दूसरी जो मेडिसिन है वो है मर्कसोल। मर्कसोल 30 हमें कब लेनी चाहिए? जब आपको लगेगा कि आपके मुंह में ज़रूरत से ज़्यादा थूक बन रहा हो, मुंह से बदबू आ रही हो और जीभ बिल्कुल सफ़ेद हो गई हो। रात को अगर आपको लगे कि आपकी प्रॉब्लम बढ़ गई हो तो फिर हमें मर्कसोल लेना चाहिए। लिस्ट में जो अगली मेडिसिन है वो है हेपारसल्फ। हेपारसल्फ हमें 30 पोटेंसी में लेनी है और जब आपको लगे कि आपके गले में बहुत तेज़ दर्द हो रहा हो, कुछ चुभने जैसा दर्द हो रहा हो, अगर आपको टॉन्सिल्स की शिकायत हो और अगर आपको ऐसा लगता हो कि कुछ गर्म पीने से आपको राहत महसूस हो रही हो और ठंड लगने से जब आपको लगे कि आपकी प्रॉब्लम बढ़ रही हो तो आप हेपारसल्फ 30 पोटेंसी में ज़रूर लें। अगली मेडिसिन है फाइटोलका। जब कुछ निगलने से आपको बहुत तेज़ दर्द हो रहा हो और दर्द पूरा कानों तक महसूस हो रहा हो आपको और कुछ सॉलिड या लिक्विड दोनों ही तरीके की चीज़ों को निगलने में आपको बहुत तकलीफ़ हो रही हो और गला बाहर से देखने में थोड़ा थोड़ा लाल या थोड़ा बैंगनी कलर का दिख रहा हो, यानी कि पर्पल दिख रहा हो, तो आप फाइटोलका 30 पोटेंसी में ले सकते हैं। इन सारी दवाइयों को आप कैसे लें, कब लें, कितनी मात्रा में लें, ये सब मैं डिस्क्रिप्शन में नीचे मेंशन कर दूंगा। अब बारी है घरेलू नुस्खों की। जब भी आपको गले में खराश या गले में दर्द या गले में सूखापन महसूस होने लगे तो सबसे पहले आप इन घरेलू नुस्खों का उपयोग कर सकते हैं। जब भी आपको गले में प्रॉब्लम महसूस हो तो आप 1 गिलास गर्म पानी लीजिए, उसमें आधा चम्मच नमक मिला लें और इस पानी से दिन में 2 या 3 बार गरारे करें। अगला नुस्खा है, आप 1 गिलास गर्म पानी लीजिए, उसमें 1 चम्मच शहद को अच्छी तरह से घोल लीजिए और जैसे चाय पीते हैं धीरे धीरे करके उस पानी को भी वैसे ही पिए। ये पानी आप दिन में 2 से 3 बार पी सकते हैं। एक और नुस्खा है जिसमें आप 1 गिलास गर्म दूध में 1 चम्मच हल्दी का पाउडर घोल लीजिए और रात को सोने से ठीक पहले उस दूध को पी लीजिए। इससे भी आपके गले में बहुत आराम मिलेगा। आप एक और काम कर सकते हैं, 2 से 3 लौंग ले लीजिए, उन्हें अपने मुंह में रख लीजिए और धीरे धीरे करके उस लौंग को चूसिए। इससे भी आपको बहुत ज़्यादा राहत महसूस होगी। तो दोस्तों, ये था मेरा आज का वीडियो। अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।
और अगर आप किसी और बीमारी के बारे में जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। नमस्कार।